तो बच्चों, जब एक को एक से मिलाते हैं तो वो 3 हो जाते हैं। हेलो। ए, क्लास में फोन क्यों यूज कर रहा है? फोन रख, बदतमीज। उठाइए ना। आलम मेरी जानम। ए, साला बोला ना मैंने क्लास में फोन नहीं यूज करना है। फोन रख। सोनू। हाँ सर। हाँ सर। यहाँ पे खड़े रहे और ध्यान रखना, जिसका भी फोन बजे ना क्लास में, फोन उठाना और बाहर फेंक देना। ठीक है सर। Oh, no, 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 no.